थोड़ा पाना देना। कौन सा उस्ताद? थोड़ा नंबर। हाँ ये टाइट करना। टाइट करना है। हो गया उस्ताद? हो गया उस्ताद, क्या करूँ? ग्रीसिंग करनी सारी हो गई है। ग्रीसिंग ग्रीसिंग हो रही है, बस थोड़ी सी हो गई है ये। ऑयल अभी डालो। ऑयल बाकी है। अस्सलाम वालेकुम पार्टनर्स, वेलकम बैक टू मैरीटाइम मार्वल। भाई सीन पता है क्या है? जो हम इतने लग्जरियस ट्रिप्स कर रहे होते हैं ना एडवेंचर के, उसके पीछे होती है बहुत सारी मेहनत। तो आज है हमारे इंजन की सर्विसिंग जो 100 आवर्स के बाद होती है, तो वो जो है ना वो आज कर रहे हैं। मैं हूँ छोटे और वो उस्ताद, सही है। तो वो फुल जो ऑन जो है ना मेरी क्लास ले रहे हैं, ये पाना दे वो पाना दे, तो लगे हुए हैं भाई इसके साथ, सुभान के साथ। और देखो यार माशाल्लाह जो है ना इंजन हमारे अंदर से कितने बेहतरीन से जो है ना हमने मेंटेन किए हुए, ब्रांड न्यू हुए। तकरीबन 120 आवर्स हुए इसको अभी तक, और बिल्कुल साफ सुथरे हैं प्रोपेलर्स के और सब चीजें। और ये जो है ना ऑयल अब चेंज होगा। ऑयल जो है ये यामाहा का सुभान भाई डाल रहे हैं, कटप्पा उस्ताद बने हुए आज। और सारी चीजें जो है ना फिल्टर शिल्टर सब चीजें चेंज हो रही हैं, ताकि जो है वो नेक्स्ट ट्रिप पे नेक्स्ट एडवेंचर पे जो है ना वो हम बिना किसी ऑब्स्टिकल्स के जा सके। तो ये सीन है भाई आज का। और कटप्पा भाई कितने रह गए भाई, काम कितना रह गया? एम्पेलर गेट फाइनल। अच्छा एम्पेलर गेट बाकी है, सही है। माशाल्लाह से भाई इंजन तो बिल्कुल वीआईपी जबरदस्त है ना, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। बस अब कोई अच्छा सा ट्रिप हो जाए दोबारा हमारा फिशिंग का जो है, ताकि उसमें मजा आए। बाकी सारी टीम भी जो है ना दूसरी भी लगी हुई है। कैप्टन लगा हुआ है आज, को कैप्टन वापस नजर नहीं आ रहा है, भाग गया। आरिफ भी ऊपर बैठा हुआ है, आरिफ भी हमारी टीम के अंदर है अभी। ये देखिए यार, ये है हमारी अंडर वाटर लाइट्स हेला मरीन की। ये हमारे पास 4 लगी हुई है, एक यहाँ लगी हुई है, एक यहाँ लगी हुई है, और 2 इसी तरह उस तरफ। और जिससे मछलियां नजर आ रही होती है ना वो ये है। ये हमारा है साउंडर, जो मछली साउंड जनरेट करती है ना, वो ये पहले रिकॉर्ड करता है और फिर हमें स्क्रीन के अंदर नजर आता है। ये बेसिकली पानी का रडार है। ये पानी का बेसिकली रडार है, स्कैनर है, स्कैनर इसको स्कैनर कह सकते हैं। तो जैसे सिटी एग्जैक्टली, हाँ ये अल्ट्रासाउंड हो रहा है, सिटी स्कैन और अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड की मशीन हमने बोर्ड पे लगा दी, बोर्ड पे लगाई है। अल्ट्रासाउंड करवाना तो नीचे लेट जाए। अगली ट्रिप के लिए बोर्ड कैसी होगी? वीआईपी होगी ना, सही चलेगी ना, उल्टी तो नहीं चलेगी। उल्टे चलाना सीधे चलाना साहब, आगे है। उल्टे सीधे चलाना हाजी के ऊपर है। अच्छा अच्छा, ऑयल डाल दिया? हाँ ऑयल डाल दे, चेक करे कितने। हाँ यहाँ तक आया है, ये सही है। थोड़ा और डाल देंगे। कितने कितने बोतल डाली आपने? 6 6.5 आनी चाहिए, 6.25 ना। इसमें थोड़ी सी ईरानी दोग भी डाल दें। मस्त करके इंजन चलेगा। हाँ टुन हो गया चलेगा। भाई ये देखिए एक इंजन तो बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। इसके अंदर इंजन ऑयल, गियर ऑयल, एम्पेलर किट, फिल्टर्स, सारी चीजें हो गई है, ग्रीसिंग वगैरह सब चीजें हो गई। एक खत्म हो गया, एक होने वाला है ऑलमोस्ट, ठीक है। मेरा ये वाली वीडियो बनाने का मकसद ये था कि मैं आपको हर हमारी जो जर्नी होती है उसका मैं सारी चीजें बताता जाऊं, ताकि जो है वो आपको भी पता चले कि जिस तरीके से हम जो है वो जा रहे होते हैं उसके पीछे कितने दूसरे भी काम होते हैं, दूसरी चीजें भी मेंटेन करनी होती हैं। और हम अपना कंटेंट इतना लेट क्यों बनाते हैं, क्योंकि उसके बीच में बहुत सारी चीजें आ रही होती हैं जो हमें करनी होती हैं। तो मैं चाह रहा था कि अपनी जर्नी ये भी मैं आपसे जो है ना वो बताऊं, और ताकि आपको पता चले कि इसमें हमारे हाथ भी काले होते हैं और बहुत सारी चीजें और भी चल रही होती है। तो इसके साथ ही अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि इस तरह की अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम आप तक पहुंचाते जाए। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज।